इंस्टाग्राम में फाइनली एक न्यू अपडेट आ गया है। अब आप इसमें राउंडेड स्टोरी के साथ साथ रीमेंशन स्टोरी का यूज भी कर पाओगे विद म्यूजिक। जब आप पहले रीमेंशन करते थे तो आपको म्यूजिक नहीं मिलता था, लेकिन आप म्यूजिक का यूज भी कर पाओगे। और साथ ही साथ बहुत सारे न्यू फीचर्स भी बताने वाला हूँ, और इसमें आपको कुछ न्यू साउंड्स भी दिए गए हैं जिनका आप यूज कर सकते हो। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस एप्लीकेशन का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, और ये मेरे टेलीग्राम पर अवेलेबल है, तो आप इसे डाउनलोड कर लेना। और डाउनलोड करने के बाद आप इसे सिंपली ओपन कर लेना, और आप इसमें अपना आईडी पासवर्ड डाल के लॉगिन कर लेना। तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। अब मैं आपको जो सेटिंग्स बताऊंगा आप भी सिंपली इनको फॉलो करना। तो सबसे पहले होम वाले बटन को प्रेस एंड होल्ड करके रखना है। इसके बाद आपके सामने ये ऑप्शन आ जाएंगे। यहाँ से गो टू डेवलपर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना। इसके बाद मीटा कॉन्फ़िग सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, और आपके सामने यहाँ पे सर्च बार आ जाएगा। आपको सिंपली सर्च बार पे क्लिक करना है, और यहाँ पे आपको सर्च करना है स्टोरीज वीडियो। आप जैसे स्टोरीज वीडियो लिख के सर्च करोगे तो आपके सामने ये ऑप्शंस आ जाएंगे। अब मैं जो ऑप्शन इनेबल करूँगा आप भी सिंपली उसे ही इनेबल करना। तो यहाँ पे क्रिएशन वाले ऑप्शन को इनेबल कर देना है। इसके बाद स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे आना है, और आपको यहाँ पे स्टोरी वीडियो माइग्रेशन वाला ऑप्शन मिल जाएगा। इसके तीनों ऑप्शंस को इनेबल कर देना। अब नेक्स्ट ऑप्शन लिख के सर्च करना है नोट्स। तो आप जैसे ही नोट्स लिख के सर्च करोगे तो ये ऑप्शन आ जाएंगे। तो आप इन सभी ऑप्शंस को 1 बाय 1 करके इनेबल कर देना, जैसे मैं कर रहा हूँ। ध्यान रहे सेम टू सेम आपको भी वैसे ही इनेबल करना है जैसे मैं वीडियो में कर रहा हूँ। इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन सर्च करेंगे 1080। आप जैसे ही लिख के सर्च करोगे तो आपके सामने ये ऑप्शन आ जाएगा। अगर ये इनेबल नहीं हो तो आप इसे इनेबल कर लेना। इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन सर्च करना है स्मैशेबल सैंड। अब जैसे ही लिख के सर्च करोगे तो कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। इसमें आपको ओनली फर्स्ट वाला ऑप्शन इनेबल करना है। इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन सर्च करना है। तो अब हम सर्च करेंगे न्यू फॉन्ट। इसको सर्च करने के बाद आपको यहाँ पे जितने भी ऑप्शन देखने को मिले इन सभी को इनेबल कर देना। आपको सिर्फ 4 ऑप्शन ही मिलेंगे, इनको इनेबल कर देना। तो फाइनली यहाँ पे सभी सेटिंग्स जो हैं ऑन हो गई हैं। अब आपको यहाँ सिंपली बैक आना है और ऐप को रिस्टार्ट कर देना। रिस्टार्ट करने के बाद अब हम चेक करेंगे कि यहाँ पे रील वर्क कर रही है या नहीं। तो इसके लिए किसी भी एक रील को अपनी स्टोरी पे ऐड करेंगे। तो फ्रेंड्स आप यहाँ पे देख सकते हो कि iOS रील यहाँ पे प्रॉपर वर्क कर रही है। अब आप भी अपने एंड्रॉयड मोबाइल से आईफोन की तरह स्टोरी शेयर कर सकते हो विद टाइमर एंड यूजर नेम। और अब बात कर लेते हैं न्यू फ़ॉन्ट्स की। तो आपको बता दूं कि इसमें कुछ न्यू फ़ॉन्ट्स भी ऐड किए गए हैं। इनका यूज़ आप अपनी स्टोरी पे कर सकते हो। और इसमें नोट फीचर भी ऐड किया गया है जिसमें आप सॉन्ग का यूज़ कर सकते हो, और साथ साथ कैमरा और लोकेशन का यूज़ भी कर पाओगे। और इसमें आप टेक्स्ट लिख के भी शेयर कर सकते हो। और बात कर लेते हैं रीमेंशन स्टोरी की। तो आप जैसे रीमेंशन स्टोरी शेयर करोगे इसमें आपको राउंड कॉर्नर तो मिल ही जाएंगे, और साथ ही साथ आप इसमें म्यूजिक का यूज भी कर पाओगे विदाउट एनी प्रॉब्लम। आई होप आपको बिलीव हो गया होगा कि अब म्यूजिक प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो गई। अब आप भी एंड्रॉयड मोबाइल से रीमेंशन स्टोरी शेयर कर पाओगे। अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो, मैं आपको रिप्लाई जरूर दूंगा और आपकी प्रॉब्लम को सोल्व करने की कोशिश करूंगा। लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू।